Those who have joined the meeting, please give your attendance in the chat box. I repeat, those who have joined the meeting, please give your attendance in the chat box. We will wait for 2 more minutes and we will start the class at 3:03 p.m. So far, I have received attendance from Pradyut, Orko Gupta, Riya Mukherjee, and Achintya Datta. 33, 14, 3, 29. Other people, please give your attendance in the chat box. Good afternoon, sir. Good afternoon. Okay, it's 3:03 p.m. Let us start the class. Let me present my screen. Can any one of you can tell me whether my screen is visible to you or not? Yes, sir. Yes, sir. Visible. Yes, sir. Visible, sir. Yes, sir. Okay. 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 So I think in the last class we have discussed till this topic, shear stress and shear strain, and after shear strain we have ended our class. I think we have discussed till this topic. Can anybody recall? Yes, the large discussion was this. Yes, sir, up to this. Okay, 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 okay. So let us move forward. Today we will try to complete this static load portion, and we will be trying to solve at least 3 to 4 numericals today. Fine. Okay, let us move forward. Next part is the modulus of rigidity. Already you have studied, you know that modulus of rigidity is nothing but it is the ratio of shear stress to shear strain. Shear stress is denoted by symbol tau and shear strain is denoted by symbol gamma. Again, this is one of the important relationship. You should write it in your summary notebook for solving problems. Fine. Next is Poisson's ratio. What is Poisson's ratio? What is Poisson's ratio? Answer. Poisson's ratio is kind of means misery of the Poisson effect, means that describes the expansion expansion of a material in direction of directions or perpendicular to the direction or to the direction of loading. For example, say if I am having this material, this is my phone, fine. If this material is subjected to some external load, what will happen? Length is increasing, length can increase, can decrease, depend upon the type of loading, whether it is tensile loading or compressive loading. On the other end, what will happen? This width can also increase, can also decrease. Then, if both the things are happening in a body, then we can define a term called Poisson's ratio. That Poisson's ratio is defined as the ratio of lateral strain to linear strain. Which one you will call lateral? This expansion or compression in length or expansion or compression in width? Which one is your lateral strain? Can anybody tell me? So the width one.
Which one is my lateral strain? So the width one. Width one, yes, correct. This change in width is nothing but my lateral strain. Fine. And which one is my linear strain? Or increase in length. Yes, sir. Increase in length or decrease in length. This is my linear strain or longitudinal strain. Then I can define Poisson's ratio as mu is equal to lateral by linear. Now lateral here, if I am talking about this body, in lateral part, what is happening? Change in width is happening. If the entire body is circle, then that lateral strain will be change in diameter to original diameter. Fine. So don't remember this formula. Just remember that mu is nothing but change in lateral strain divided by longitudinal strain, and that lateral and longitudinal will vary from body to body. When body is rectangular in cross section, then that lateral strain will be change in width to the original width. If the body is circular in cross section, then the change in lateral strain will be change in dia to original dia. Is it clear? Poisson's ratio. Yes, sir. Yes. Poisson's ratio is having any unit? It is a ratio, sir. What is it? No, sir. No. Poisson's ratio is not having any kind of unit. Can you tell me what is the maximum value of Poisson's ratio? It is one of the common fractions. 0.5. Maximum value of Poisson's ratio is 0.5. And for which material it is? Sir, rubber. Yes, rubber. It is for rubber. Fine. Next topic. Next topic is volumetric strain. What is volumetric strain? Can anyone explain? Sir, it is the change in volume to the actual volume. Change in volume means volumetric strain means is the unit change in volume, that is the change in volume divided by original volume, that is. But how that is happening? वो तो ठीक है, volumetric strain is change in volume by original volume. But वो change in volume हो कैसे रहा है body में? समझ में कैसे आएगा? कोई और कुछ बोल पाएगा? What is volumetric strain? Definition is correct. So change in volume by original volume. But हो कैसे रहा है? वही तो हमारा प्रॉब्लम है, सिर्फ डेफिनेशन पर की हो जाता है सेमेस्टर. हां डेफिनेशन नहीं, ऐसा नहीं है. कंप्रेस करने से वॉल्यूम कम होता है सर. इफ चलो मैं इस मोबाइल को ही ले लेता हूं, एक सेकंड. फाइन, इफ देयर आर टोटल, आई एम अज्यूमिंग दैट दिस मोबाइल इज अ 3D बॉडी, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, जेड एक्सिस. इफ आई अप्लाई फोर्स in all the three mutually perpendicular axes and the magnitude of force is also same, then the same amount of stress will be generated along all the three axes. Yes or no? Yes, sir. Amount of stress will be generated in all the three axes. If the same amount of stress is generated in all the three axes, in all the three axes body will move with the same magnitude. Either it can expand or it can contract, depend upon the nature of load, but amount of movement will be same. Agar x axis mein 4 mm increase ho raha hai length, that same 4 mm length will be increasing in y axis also, will be increasing in z axis also, if the load is same along all the three axes. Yes or no? Yes, sir. तो ultimately body में क्या change हुआ? Volume change हुआ. Initially body cube है. Cube का तो चारों तरफ 6 centimeter का cube है. ठीक है. जब आप तीनों direction में equal amount of force apply करोगे, तो body का size change हुआ. But equally change हुआ. ठीक है. तो क्या change हुआ? Volume change हुआ. पहले छोटा cube था, अभी बड़ा cube बन गया. जैसे ही displace हुआ थोड़ा सा. हुआ कि नहीं हुआ? तो यहां से आता है आपका वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट. देन यू कैन डिफाइन दैट वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन इज नथिंग बट डिनोटेड बाय सिंबल ईवी एंड इट इज गिवन बाय चेंज इन वॉल्यूम बाय ओरिजिनल वॉल्यूम. बट कहां से आया, कैसे आया, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है 2-1 marks में, 4 options देख के कैसे आया हो रहा है वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन. तो एवरी टाइम आपको फॉर्मूला याद करने से काम नहीं बनेगा, आपको समझना पड़ेगा कि वो फॉर्मूला आया कहां से.
Is it clear? Any doubt about volumetric strain? Yes, sir. Yes. Fine. Okay. Now, if we are talking about volumetric strain, the body will undergo volumetric strain along all the three axes. If I say that the volumetric strain along x-axis is Ex, volumetric strain along y-axis is Ey, volumetric strain along z-axis is Ez, then the entire change or the net volumetric strain generated in that 3D body will be nothing but summation of individual volumetric strain along all the three mutually perpendicular axes. That means Ev is equal to Ex plus Ey plus Ez. This is again one important relation, and I think you have studied this relation in strength of material. Yes or no? Yes, sir. Fine. Okay. Fine. Next comes the bulk modulus. What is bulk modulus? Again, the concept of bulk modulus is coming from this volumetric strain itself. And this bulk modulus is denoted by symbol K, which is nothing but the ratio of normal stress divided by volumetric strain. You will get the value of volumetric strain from this equation. Fine. Normal stress will be given to you in the problem. If it is given to you, you can calculate what is your bulk modulus. So bulk modulus K is nothing but equal to normal stress, say it is denoted by symbol P, divided by EV. Again, this is one of the important relation to solve problems. Fine. Next, this topic is very important. Relationship between E, G and K. You can expect questions. अगर मान लो इस साल नहीं आया तो नेक्स्ट ईयर आएगा, नेक्स्ट ईयर नहीं आया तो उसके पहले वाले साल आया था, आएगा ही, आता ही आता है नॉर्मली. अगर किस्मत रही तो हर साल आता है, किस्मत अगर उतना अच्छा नहीं रहा तो एक साल छोड़ के एक साल आता ही है. फ्रॉम दीज रिलेशंस, दैट इज रिलेशनशिप बिटवीन ई जी एंड के. फर्स्ट रिलेशन इज इंपॉर्टेंट है, बट नो नीड टू गो फॉर प्रूफ. प्रूफ कोई नहीं पूछेगा आपको एग्जाम में, गेट एग्जाम में, ये ठीक है. आपको रिलेशन पता होना चाहिए प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए. व्हाट आर दोस रिलेशंस? फर्स्ट वन इज E इज इक्वल टू 2g 1 प्लस म्यू. फाइन. सेकंड वन इज E इज इक्वल टू 3k 1 माइनस 2 म्यू. एंड थर्ड वन इज E इज इक्वल टू 9kg डिवाइडेड बाई 3k प्लस g. यू विल यूज थर्ड इक्वेशन ओनली व्हेन, अगर आप किसी प्रॉब्लम में ई जी और के टर्म में आपका प्रॉब्लम दिया हुआ है और कुछ निकालने को बोला है, देन यू विल यूज द थर्ड रिलेशन, और एल्स क्वेश्चन को पढ़ के आपको देखना पड़ेगा कि विच इक्वेशन इज सेटिस्फाइड. फॉर एग्जांपल, अगर के बारे में कुछ दिया हुआ नहीं है, ई और जी के बारे में दिया हुआ है, देन आप सेकेंड और थर्ड इक्वेशन यूज नहीं करोगे, यू विल यूज द फर्स्ट इक्वेशन. सो यू हैव टू रीड द क्वेश्चन 2 times, 3 times. अकॉर्डिंगली यू हैव टू सी दैट विच डेटा इज गिवन टू यू, अकॉर्डिंग टू दैट डेटा विच फॉर्मूला इज एप्लीकेबल. इज इट क्लियर, रिलेशनशिप बिटवीन ई जी एंड के? यस सर, क्लियर. इन तीनों को एक नाम दिया गया है, क्या कोई बोल पाएगा वो नाम क्या होता है? ई जी और के को मिला के एक नाम दिया गया है डिजाइन में, क्या कोई बोल पाएगा नाम क्या है? सर, पॉइजन रेशियो. ई जी एंड के, पॉइजन रेशियो म्यू होता है. ई जी और के को क्या बोलते हैं? सॉरी, इनको मिला के एक नाम होता है, तीनों का एक नाम बोलो मेरे को. नाम बोलो. इलास्टिक मॉड्यूली, पढ़ा है आपने? इलास्टिक मॉड्यूली, MODULII, आई उसको मॉड्यूलाई बोलो और मॉड्यूली बोलो. ई जी एंड के कंबाइंडली दे आर नोन एज इलास्टिक मॉड्यूली. ध्यान रखना, अगर एग्जाम में क्वेश्चन में दिया गया कि इलास्टिक मॉड्यूली के बारे में कुछ बोला गया, मतलब वो कंबाइंडली ई जी और के में से कुछ भी हो सकता है. तीनों का कॉम्बिनेशन को मिला के बोला जाता है इलास्टिक मॉड्यूली. क्लियर? ओके. इलास्टिक मॉड्यूल, अच्छा. यस, ELASTIC, इलास्टिक, MODULII. आई एम राइटिंग इन द चैट बॉक्स, यू कैन नोट इट डाउन. इलास्टिक MODULII. कॉम्बिनेशन ऑफ ई जी एंड के इज नोन एज इलास्टिक मॉड्यूली. ओके.
Next is stress generated in the body due to bending moment. If I am having any body, if in that body due to application of a static load bending is happening, then which equation will I use to design that body? I will use the bending equation. No need to go for proof, only you should remember the formula, that is m by I equal to sigma by y equal to e by r. Ab dhyan rakhna, is equation mein jo sigma hai, that is bending stress, na hi ye normal stress hai na hi ye transverse stress hai. ठीक है, याद रखना ये जो इस इक्वेशन में जो हम सिग्मा यूज करते हैं, दैट सिग्मा इज नथिंग बट बेंडिंग स्ट्रेस. फाइन, व्हाट इज एम? एम इज द बेंडिंग मोमेंट एक्टिंग इन द बॉडी. आई इज योर मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द क्रॉस सेक्शन ऑफ द बॉडी. वाई इज व्हाट? वाई इज द डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस टू द क्रॉस सेक्शन ऑफ द बीम. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम हैविंग अ कैंटिलीवर बीम, आई नो दैट न्यूट्रल एक्सिस इज नथिंग द मिडिल पोर्शन ऑफ दैट बीम. फ्रॉम दैट मिडिल पोर्शन इफ यू टेक द टॉप लेयर डिस्टेंस और इफ यू टेक द बॉटम लेयर डिस्टेंस, दैट इज योर नथिंग बट डिस्टेंस y फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस, एंड दैट डिस्टेंस विल वेरी फ्रॉम प्रॉब्लम टू प्रॉब्लम. E is your Young's modulus, and what is R? R is the radius of curvature due to bending. Now, if I take these two terms, which terms? The first and the second term, if I take, then my equation becomes M by I equal to bending stress sigma B upon Y. Then cross multiply it, you will get sigma B, that is bending stress, is equal to M into Y by I. Now this term, which term? I by Y. See, sigma B is what? Sigma B is M into Y by I. If you take the reciprocal of Y by I, reciprocal of Y by I is I by Y. And this reciprocal is known as section modulus, denoted by symbol capital Z. Section modulus capital Z is equal to I by Y. I is your moment of inertia of the cross section of the beam, and Y is again the distance from the neutral axis of the section. Can anyone tell me what is the importance or what is the significance of this section modulus? Yahan se question aata hai gate mein. Section modulus ka jo significance hai, iska problem gate mein aata hai. कोई बोल पाएगा what is the significance of this section modulus? What is the significance of section modulus? आपने पढ़ा है इसमें तो मटेरियल में, याद करने का कोशिश करो. Okay. ये बीम डिजाइन करने में मदद करता है, मतलब मतलब ये डायरेक्टली स्ट्रेंथ को शो करता है बीम का. यस यस यस. इफ आई टॉक अबाउट सेक्शन मॉडुलस, से आई एम हैविंग टू बीम, बोथ द बीम्स आर कैंटिलीवर बीम्स. फाइन, वन बीम इज ऑफ आई क्रॉस सेक्शन, सेकेंड बीम इज ऑफ से टी क्रॉस सेक्शन. Now, can you say which beam is stronger? If you apply same load, say load P equal to 10 kN. This is your cantilever beam. You are applying an end load P equal to 10 kN on this beam. But cross section is different. First time cross section of this beam is say I cross section. Second time that same cross section of the beam is T cross section. Now, due to same application of load, both the beam will bend. I section beam will also bend, and that T section beam will also bend. But which beam is stronger in that loading condition? Can you tell? It is very difficult to tell. But if you know the section modulus for both the beams, for both I section as well as T section, then the value of section modulus, the beam for which the value of section modulus is more, that beam is stronger, and the beam for which section modulus value is less, that beam is weaker. So yahan se question aata hai gate mein.
क्योंकि ये सबको पता है m by i equal to sigma by y equal to e by r, but ये section modulus का जो concept है ये बहुत लोगों को पता नहीं रहता है, तो यहाँ से वो लोग question पूछते हैं. Is it clear the concept of section modulus? Section modulus is deciding factor if you are designing a beam, whether it is a cantilever beam, whether it is a simply supported beam, or it is an overhanging beam. Any doubt? No sir, no, समझ में. Okay. Let us move sir, forward. Why? समझा दीजिए ना सर, भूल गए. सर why समझाइए ना एक बार. Why is देखो, मान लो this is my cantilever beam. ठीक है, से द लेंथ, से द लेंथ ऑफ द बीम इज एल एंड दिस वेट इज नथिंग बट बी. फाइन, सो व्हाट इज न्यूट्रल एक्सिस? न्यूट्रल एक्सिस इज नथिंग बट द मिडिल लेयर, मिडिल लेयर ऑफ दिस बीम और मिडिल क्रॉस सेक्शन. दिस इज योर क्रॉस सेक्शन. क्रॉस सेक्शन इज से क्रॉस सेक्शन इज रेक्टेंगुलर. The middle portion, middle layer of this beam is nothing but your neutral axis layer. Fine. So what will be y for this problem? Y will be this much, b by 2 and b by 2. If you go take this top portion b by 2, and I think you have studied the graph when a beam bend. Fine. From the middle portion, from this neutral axis portion, top portion undergoes tension and the bottom portion undergoes compression. Middle portion, that means that neutral axis portion, there is no bending. Yes or no? Yes sir. There is? Yes sir. So you get a graph like this. You get a graph like this. This portion is tensile in nature. This portion is compressive in nature. And that middle point, neutral point, is zero bending condition point. Fine. So if you take plus b by 2, this will be the value of y, that is neutral axis value in tensile condition. If you take the bottom most portion of the beam from the neutral axis, that is this b by 2, this is the value of neutral axis in compressive condition. Now it is clear. It will vary from problem to problem. For simply supported beam, that value will be different else. If the beam is circular in cross section, again that value will be something else, and so on. Any okay, doubt? Sir. No, sir. Doubt hai ko? No, sir. No, sir. ठीक. बहुत लोगों ने अटेंडेंस अभी तक दिया नहीं है. टोटल 10 लोग ज्वाइन किए हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. अच्छा नहीं, सब लोगों ने दे दिया अटेंडेंस. ओके, थैंक यू. चलो आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट नेक्स्ट इज योर शियर स्ट्रेस. नाउ दिस वाज व्हेन when a body is subjected to bending moment. Now, if the same body is subjected to shear stress, that means if shearing is only happening in that body, then how you will design that body or how you will design that beam? For that, you use that shear stress equation. What is that equation? That is the shear stress Q is nothing but equal to F. F is your shear force divided by B into I A Y bar. Again, I think you have studied this formula in your strength of material when you were discussing about the shear stresses in beams. Have you studied that formula? Sir, ये कुछ नया नया लग रहा है ये formula. हो सकता है यहाँ पे आपका नोटेशन चेंज हो, बट नोटेशन इज योर शियर स्ट्रेस. व्हाट इज उसको आप टाउ मान लो, टाउ बोल दो. यहाँ मैंने क्यू बोला, उसको आप टाउ बोल दो. इज इक्वल टू शियर फोर्स एफ डिवाइडेड बाय बी इनटू आई इनटू ए वाई बार. व्हाट इज दिस ए एंड बी? ए एंड बी आर द cross sections of the beam. If I take a rectangular cross section, so that your area is your A into B. This is that A and B. And Y bar is again that distance from the center of gravity, distance of the cross section of the beam from the center of gravity. Q is again maximum. Now, if you have studied this concept in strength of material, you might have seen that the graph is somewhat parabolic in nature. Fine. At the extreme top portion, shear stress is zero.
at the extreme bottom portion, shear stress is zero, and then shear stress varies parabolically. You will get the maximum shear stress at the middle portion, that is at the neutral axis portion. Have you studied? Graph is somewhat like this. Graph it somewhat like this. This is that maximum shear stress portion. This portion is zero shear stress at the topmost fiber, zero shear stress at the bottommost fiber, and this is the maximum shear stress at that neutral axis portion. Padhaya aapne? Hello. Zoom mein hai ye wala formula. पढ़ा है शायद भूल गए होंगे जब हम लोग प्रॉब्लम करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा ठीक है सो व्हाट आई एम बेसिकली ट्राइंग टू से इज दैट इफ इन अ इफ अ बॉडी और अ बीम इज सब्जेक्टेड टू स्टैटिक शियर स्ट्रेस देन द बीम विल बी डिजाइंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस इक्वेशन नाउ अगेन सी फॉर रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन यू हैव टू चेंज द एरिया फॉर रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन मैक्सिमम शियर स्ट्रेस By derivation, you come to know that maximum shear stress is nothing but 1.5 times of your average shear stress. This formula, that is Q is equal to F upon BI into AY bar. This is the formula for average shear stress. Whatever cross section you take, for this is the formula for average shear stress. Fine. Maximum shear stress, there is a proof, you can see that proof, but we don't require that proof. You can directly memorize this formula that if the beam is rectangular in cross section, maximum shear stress generated is nothing but equal to 1.5 times of Q average. What is this Q average? This is that Q average. And that formula comes out to be 4 by 3 times of F divided by pi by 4 d square, which is cross-sectional area of the circle. Likewise, for I section, again this Q max will be different. For L section, for Z section, for T section, again this Q max will be different. So, kya hota hai kabhi kabhi gate mein directly ye pooch dega ki maximum stress. अगर आपके पास एक बीम है अगर उस बीम का क्रॉस सेक्शन जेड क्रॉस सेक्शन है तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कितना जनरेट होता है चार ऑप्शन दे दिया है तो आपको वो आइदर आप उसको प्रूफ करके देखो या फिर आप उसको डायरेक्टली याद करना चाहो तो याद करके रख सकते हो डायरेक्टली ये पूछ देता है ये फॉर्मूला ठीक है किसी को कोई डाउट है नो सर नो सर ठीक है यस सर ओके ओके लेट अस मूव फॉरवर्ड नाउ If a body is subjected to torsional moment, that means if you are applying a torque in any body, then how you will design that body? You have to use torsion equation. That is T by J equal to tau by R equal to G theta by L. T is nothing but torsional moment. What is J? J is polar moment of inertia. Again, I'm repeating. J is not moment of inertia. It is not that normal moment of inertia. It is polar moment of inertia. So remember one thing, whatever be the cross section, do not apply the formula for normal moment of inertia over here. Then your answer will be wrong. Always remember that J is your polar moment of inertia. What is tau? Tau is your shear stress. R is what? R is the radial distance of the elemental body. Whatever element you take in order to derive this equation from the center of the body. That is your R. G is your modulus of rigidity. Theta is your angle of twist. Now, can you tell me here theta, will I take it in radian or will I take it in degree? Kis mein lunga theta? Radian mein lunga ya degree mein lunga? अगर डिग्री में दिया हुआ है आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा रेडियन में व्हाट इज एल एल इज द लेंथ ऑफ द बॉडी ओवर विच यू आर अप्लाइंग दिस टॉर्क फाइन So this is the equation, governing equation, which you will use to design a body, which is subjected to a
टॉर्क, ठीक है? कोई डाउट किसी को? नहीं सर, क्लियर है, क्लियर. नो सर, नो. ठीक है, लेट अस मूव फॉरवर्ड. नाउ डिजाइन ऑफ मशीन एलिमेंट अंडर स्टैटिक लोडिंग. ठीक है, किसी भी बॉडी में अगर स्टैटिक लोड अप्लाई हो रहा है, स्टैटिक लोड मतलब टाइम के साथ साथ इफ दैट लोड इज नॉट वेरिंग, दैट इज स्टैटिक लोड. दैट स्टैटिक लोड कैन बी ऑफ डिफरेंट डिफरेंट टाइप. अगर किसी बॉडी में टेंसाइल लोड अप्लाई हो रहा है, ठीक है, स्टैटिक टेंसाइल लोड, वो टेंसाइल लोड भी हो सकता है, वो कंप्रेसिव लोड भी हो सकता है, वो शियर लोड भी हो सकता है, वो टॉर्क भी हो सकता है. आपने स्टैटिक टॉर्क अप्लाई किया है, ठीक है, वो टॉर्क भी हो सकता है. तो उस कंडीशन में नॉर्मली हम बॉडी को, और अगर आपके पास फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया हुआ है, तब आप कैसे डिजाइन करोगे बॉडी को, कैसे किसी बॉडी का डायमीटर निकालोगे, किसी बॉडी का लेंथ निकालोगे, देन यू नो व्हाट यू नो दैट शियर स्ट्रेस एट द यील्ड पॉइंट. यील्ड पॉइंट पे अगर किसी बॉडी में शियरिंग हो रही है तो मैं उसको बोलता हूं SSY. मैंने बताया था फर्स्ट डे ही, इन नोटेशन सबको याद रखना पड़ेगा. SSY इज यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर. और मैंने आपको प्रूफ कराया था जब मैं वहां पे बता रहा था आपका थ्योरी ऑफ फेलियर, जब आप फिफ्थ सेमेस्टर में थे, मैंने वहां पे बताया था प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी ऑफ फेलियर. तो वहां पे मैंने ये प्रूफ कराया था दैट SSY, दैट इज यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर, इज नथिंग बट हाफ टाइम्स ऑफ यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन. आप जाके वो प्रूफ देख सकते हो. फाइन, तो यहाँ पे मुझे वो प्रूफ देखना नहीं है, मुझे फॉर्मूला याद रखना है. दैट इज यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर इज ऑलवेज इक्वल टू हाफ टाइम्स ऑफ यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन. अब ये कैसे आया मैं ये भी आपको बता देता हूँ, अगर आपको याद नहीं हो पा रहा है. सिंपल तरीका है, आप इस, ये आपका बॉडी है, आप इस बॉडी पे को यूटीएम में रख के इसका स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम निकाल रहे हो. तो जब आप यूटीएम में इसको रखोगे तो एक ही डायरेक्शन में बॉडी पे आप स्ट्रेस अप्लाई कर रहे हो, ठीक है? तो अगर एक ही डायरेक्शन में अप्लाई कर रहे हो तो ये यूनिएक्सियल डायरेक्शन हो गया. दैट मींस अगर मैं निकालू, अगर मेरे पास कोई बॉडी है, तो कोई 2D बॉडी है, ठीक है, उस 2D बॉडी का XY प्लेन पे इफ आई वांट टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, वो कैसे निकालूंगा? मैक्सिमम प्रिंसिपल शियर स्ट्रेस, दैट विल बी सिग्मा वन इज व्हाट, मैक्स प्रिंसिपल स्ट्रेस अलोंग एक्स डायरेक्शन, सिग्मा टू इज प्रिंसिपल स्ट्रेस अलोंग वाई डायरेक्शन डिवाइडेड बाय 2. दिस यू हैव स्टडीड इन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल. फाइन, सो टाउ मैक्स इज सिग्मा वन माइनस सिग्मा टू बाय 2. बट इफ आई एम डूइंग एक्सपेरिमेंट or finding out, I want to see that what is the stress strain diagram for this body in UTM, I am applying a tensile load in only one direction. So in one direction only the stress will be generated. That means sigma 2 is 0. So I am left with only sigma 1. So tau max is equal to sigma 1 by 2. Fine. And if your body is ductile material, maximum value of sigma 1 is how much? It will be yield strength. If your body is brittle material, maximum value of sigma 1 is how much? It will be ultimate strength. So if it is ductile, in place of sigma 1, replace it with SYT. If it is brittle, in place of sigma 1, replace it with SUT. Remaining formula is same. So SSY is equal to half times of SYT. If it is ductile material, it will, SSY is equal to half times of SUT if the material is brittle in nature. Fine. Now, if you are done with it, then you know the concept of factor of safety. What is factor of safety? Factor of safety is nothing but maximum stress generated on the body divided by allowable stress. Fine. So allowable stress is equal to, yes, that means if you cross multiply it, fine, your allowable stress becomes, allowable stress is equal to maximum stress generated in the body. Fine, if I am talking about shear and if the material is ductile, it will be SSY. If I am talking about shear, if the material is brittle, this will be SSU, yield strength. Yield strength, ultimate strength in shear, that will be SSU divided by factor of safety. Fine, SSY or SSU will be given to you in the problem, indirect or in indirect form. Factor of safety will be given to you in the problem. Then
you have to see that which type of stress is acting on the body. If the body is circular cross section, then it will be area will be your then the stress generated will be load into area. Area will be pi by 4 d square. Then you can, from this expression, you can calculate that unknown factor, and that unknown factor will be your d, dia of that component, or in some other case, length of the component. Is it clear? So by the help of these equations, we normally determine the length or dia or width of any body if that body is subjected to static load. Koi doubt hai kisi ko? ठीक है, आगे बढ़े. ओके. अब हम सॉल्व करते हैं कुछ गेट के प्रॉब्लम्स जो आ चुके हैं. ठीक है, मैं यहाँ पे आपको गेट का सॉल्व प्रॉब्लम कराऊंगा. पिछले 20 से 25 सालों में जो जो प्रॉब्लम्स आए हैं, ठीक है, तो उससे क्या है, आपको पता चल जाएगा, आपको आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है, कैसे मेरे को अप्रोच करना है. फाइन, लेट अस सॉल्व दिस प्रॉब्लम. लेट अस रीड द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम इज अ सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट. A solid circular shaft is to be designed to transmit a torque of 50 Newton meter. That means torque is given to you. Torque is given to you as 50 Newton meter. If the yield shear stress of the material is 140 megapascal. इस लाइन से क्या समझ में आ रहा है? Yield shear stress मतलब क्या दिया हुआ है? Maximum stress दिया हुआ है. नहीं, मेरे को आप नोटेशन में बोलो. यील्ड शियर स्ट्रेस अभी मैंने पढ़ा है ना. यील्ड शियर स्ट्रेस नोटेशन कौन सा नोटेशन होगा? यील्ड शियर स्ट्रेस SYU होगा. SYU यील्ड बोला इन शियर. अगर यहां पे बोलता अल्टीमेट, इफ द अल्टीमेट शियर स्ट्रेस ऑफ द मटेरियल इज 140 मेगापास्कल, देन आई शुड हैव यूज्ड SSU. ये देखो, इनिशियली ये कहां पे था, ये एक सेकेंड, ये देखो यहां पे मैंने लिखा था, इनिशियली मैं ही लिखा था. SYT क्या होता है, SUT क्या होता है, SUC क्या होता है, SUS क्या होता है, SYS क्या होता है. ठीक है, सो SYT इज गिवन टू मी इन द प्रॉब्लम. अज्यूमिंग अ फैक्टर ऑफ सेफ्टी 2, फैक्टर ऑफ सेफ्टी इज आल्सो गिवन टू यू. What you need to find out? The minimum allowable design diameter. निकालो, कैसे निकालोगे? Approach क्या होगा? पहले आपको approach देखना है. Question में torque दिया हुआ है. Question में yield strength in shear दिया हुआ है. And in question, factor of safety is given to you. What you need to find out? You need to find out what will be the minimum possible diameter of the circular shaft. तो कैसे सॉल्व करोगे, कौन सा फॉर्मूला आप लगाओगे सॉल्व करने के लिए? सबसे पहले टॉर्शन इक्वेशन लगाना. सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन पकड़ के पढ़ के समझना पड़ेगा कि क्वेश्चन में हो क्या रहा है. तो पहले आप मेरे को बोलो कि क्वेश्चन में हो क्या रहा है, क्या लग रहा है, और उसके वजह से क्वेश्चन में हो क्या रहा है. पहले ये बोलो आप क्वेश्चन पढ़ के. सर, मतलब जो सर्कुलर शाफ्ट है इसमें टॉर्शन लग रहा है, तो हमें टॉर्शन का जो फॉर्मूला है वो यूज करना पड़ेगा. यस, क्वेश्चन पढ़ के मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये जो क्वेश्चन है दैट इज डिजाइंड ऑन द बेसिस ऑफ टॉर्शन, क्योंकि पूरे बॉडी में खाली टॉर्क के बारे में बात कर रहा है और ना ही इसमें बोल रहा है कि टेंसाइल लोड लग रहा है और द बॉडी इज सब्जेक्टेड टू कंप्रेसिव लोड और द बॉडी इज सब्जेक्टेड टू बेंडिंग लोड. सो इफ ओनली टॉर्शन इज हैपनिंग इन दिस बॉडी, देन आई विल यूज व्हिच इक्वेशन, आग बंद करके मैं लगाऊंगा मेरा टॉर्शन इक्वेशन. इक्वल टू टाउ बाई आर इक्वल टू जी थीटा बाई एल. अब यहाँ पे तो आपको एक कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा, तब जाके आप सॉल्व कर पाओगे. तो आप क्वेश्चन में जो डेटा दिया हुआ है उस डेटा को देखकर बोलो कि कौन सा कॉम्बिनेशन लोगे, फर्स्ट एंड सेकंड कॉम्बिनेशन लोगे, या फिर सेकंड एंड थर्ड कॉम्बिनेशन लोगे, या फिर फर्स्ट एंड थर्ड कॉम्बिनेशन लोगे. अब ये टी वाई जे इक्वल टू टाउ बाई आर लूंगा. क्यों लूंगा टी वाई जे इक्वल टू टाउ बाई आर? क्योंकि सर जी थीटा और एल में थीटा और एल गिवन नहीं है. क्वेश्चन में कहीं पर भी थीटा के बारे में कुछ बोला नहीं गया है. नथिंग हैज एल के बारे में बोला नहीं गया है. नथिंग हैज बीन टोल्ड अबाउट द लेंथ ऑफ द शाफ्ट. सो आई विल एलिमिनेट दिस पोर्शन एंड आई विल टेक दीस टू पोर्शंस.
So T by J equal to tau by R. Tau is equal to T into R by J. Since it is a solid circular shaft, R, I know R is nothing but D by 2. And what is the formula for polar moment of inertia? Polar moment of inertia for a circular shaft is I by 32 D to the power 4. ठीक है, तो आप क्या करना, आप अपने कॉपी में जो भी आप फॉर्मूला को कॉपी बना रहे हो उसमें आप लिख लेना हर एक, फॉर एग्जांपल अगर आपके पास क्रॉस सेक्शन सर्कल है तो उसका पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, आपको मिल जाएगा, किताब में मिल जाएगा। अगर आपके पास क्रॉस सेक्शन रेक्टेंगल है तो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला क्या है, अगर क्रॉस सेक्शन आपका स्क्वायर है तो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, क्योंकि क्वेश्चन में क्या करेगा, क्वेश्चन में आपको एरिया चेंज कर देगा, कभी सर्कल बोल, कभी यहाँ पे सर्कुलर बोला है, कभी रेक्टेंगल बोलेगा, कभी बोलेगा आपको ट्रायंगल बोलेगा, तो आपको वो जे का वैल्यू पता होना चाहिए, अगर वो पता नहीं होगा तो फिर आप सॉल्व ही नहीं कर पाओगे। फाइन, सो फॉर सर्कल आई नो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज पाई बाय 32 डी टू द पावर 4। अब क्वेश्चन में टी दिया हुआ है, टाउ दिया हुआ है, डी दिया हुआ है, डी दिया हुआ है क्वेश्चन में, डी नहीं दिया हुआ है, डी मुझे निकालना है, तो डी के फॉर्म में आपके पास कुछ आंसर आएगा, दैट इज टाउ इज इक्वल टू ये पाई बाय 32, ये 216 32, और एक डी और ये एक डी कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली मैंने इक्वेशन बना टाउ इज इक्वल टू 16 t अपॉन पाई डी क्यूब। ठीक है, अब मुझे आप क्वेश्चन में बोलो टाउ कितना दिया हुआ है, क्या टाउ का वैल्यू 140 मेगा पास्कल है, टाउ का वैल्यू क्या 140 मेगा पास्कल है क्वेश्चन में, बोलो। नहीं, ये तो यील्ड शियर स्ट्रेस है, दैट मींस वैल्यू ऑफ टाउ इज नॉट 140 मेगा पास्कल। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में मैक्सिमम यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर दिया हुआ है। फाइन, तो मुझे टाउ निकालना पड़ेगा, टाउ कैसे निकालूंगा, बाय यूजिंग द फॉर्मूला ऑफ फैक्टर ऑफ सेफ्टी। आई नो फैक्टर ऑफ सेफ्टी इज नथिंग बट इक्वल टू योर मैक्सिमम स्ट्रेस डिवाइडेड बाय अलाउएबल स्ट्रेस, एंड दिस टाउ इज व्हाट, दिस टाउ इज योर अलाउएबल स्ट्रेस। मैक्सिमम स्ट्रेस दिया हुआ है क्वेश्चन में कि डक्टाइल मटेरियल है उसका मैक्सिमम SSY इज 140 मेगा पास्कल, फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया हुआ है, इससे आपको टाउ मिल जाएगा, टाउ आपको मिला 70 मेगा पास्कल, देन ये जो इक्वेशन है इस इक्वेशन में आप टाउ का वैल्यू रख दो, टी आपको पता है, सॉल्व करो डी आपको मिलेगा, तो D आता है अराउंड 15.37 mm, इस ऑप्शन सबसे जो क्लोज ऑप्शन जो मैच कर रहा है मेरे पास, दैट इज 16 mm, तो 16 mm दैट इज ऑप्शन बी इज माय राइट आंसर। कोई डाउट किसी को इस क्वेश्चन में, सर कौन सी ईयर में आता है ये, और उतना अब याद नहीं है मेरे भाई, अभी आया है इतना मैं बोल दे रहा हूँ, वो ये क्वेश्चन देखा है सर, आया है। अब हो सकता है यहाँ पे तुम्हारा 50 जगह 40 कर दे, 44 कर दे, इसका 140 का 60 कर दे, ऐसा कर सकता है, मतलब ये आपको एक तरीका बता रही, मतलब इस टाइप का क्वेश्चन आया हुआ है, मैं हर एक से एक एक टाइप डिस्कस कर दूंगा, सब तो कराना पॉसिबल नहीं है, बहुत क्वेश्चन है, मैं टाइप डिस्कस कर दूंगा किस किस टाइप का आया हुआ है। क्लियर है क्वेश्चन, ये देखो ये आप मैं यहाँ पे टाइप कर दे रहा हूँ, ये YouTube पे जाके आप ये मेरा नाम टाइप करना, मैं वहां पे मेरा लेक्चर रिकॉर्ड करके मैं वहां पे रखता हूँ, मेरा चैनल में है YouTube का, ये नाम टाइप करना शुभांकर मौलिक करके, ठीक है, YouTube पे जाके वहां सब्सक्राइब कर लेना, फिर वहां पे आप टाइप करना मशीन डिजाइन लेक्चर्स, वहां पे आप टाइप करना MACHINE मशीन डिजाइन गेट लेक्चर्स, गेट लेक्चर्स नॉर्मल लेक्चर भी होगा मशीन डिजाइन का, वो टाइप मत करना, मशीन डिजाइन गेट लेक्चर्स, फिर आपको मिल जाएगा पूरा रिकॉर्डेड, लास्ट क्लास का भी मिल जाएगा, इस क्लास का भी मिल जाएगा। मैं इसीलिए जानबूझ के नहीं दे रहा हूँ व्हाट्सएप ग्रुप में, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप में बहुत सारा मैसेज आते जाते रहता है, बाद में वो दिमाग से निकल जाएगा कि कब क्लास हुआ था, सर ने कब दिया था ये वाला लेक्चर, तो बेटर है आप चैनल पे जाओ, चैनल को सब्सक्राइब करो, उसमें पूरा मैं एवरीडे अपडेट करता हूँ, जब भी जो भी क्लास लेता हूँ मैं उसमें डाल देता हूँ वीडियो, ठीक है, लाइक कर देना मेरा, ये सर कर दिया कर दिया, मेरा ही फिर कमाई हो जाएगा थोड़ा बहुत, चलो सर कर दिया, क्लियर है ये क्वेश्चन, क्लियर है, इजी क्वेश्चन है,
ये क्वेश्चन वन मार्क में भी आ सकता है, टू मार्क में भी आ सकता है, फाइन. चलो नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं. थोड़ा सा टिपिकल. ओके, लेट अस रीड द क्वेश्चन. पिलर ऑफ हॉलो सर्कुलर क्रॉस सेक्शन. आप लोग पहले से ही आंसर मत देखो, आप क्वेश्चन को देखो, हम लोग स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे आंसर, ठीक है. अ पिलर ऑफ हॉलो सर्कुलर क्रॉस सेक्शन. इस लाइन से ये समझ में आ रहा है कि मेरे पास एक हॉलो सर्कुलर क्रॉस सेक्शन का एक पिलर है, ठीक है. Has to support a load of 800 kilonewton. Load दिया हुआ है, उसमें load लग रहा है, that is 800 kilonewton. Fine. Okay. Pillar पे load लग रहा है, that means ये tensile load हुआ कि compressive load हुआ? Pillar पे load लग रहा है. Sir, I think compressive. Compressive load. ये नहीं बोल रहा है कि pillar load लगा रहा है. या पिलर से लोड को, मैं पिलर को खींच रहा हूं, ये क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि पिलर पे लोड लग रहा है, दैट मींस कंप्रेसिव लोड, ध्यान रखना, 800 किलो न्यूटन. द अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन कंप्रेशन फॉर द मटेरियल इज 630 मेगा पास्कल. अब बोलो ये क्या दी, ये वैल्यू क्या दिया हुआ है 630 मेगा पास्कल? SSU नहीं, अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन, ये SSU कब होता? अगर अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन शियर तब होता है SSU. यहाँ पे बोल रहा है अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन कंप्रेशन. यहाँ पे शियरिंग की बात नहीं हो रही है, कंप्रेस कर रहा हूं मैं बॉडी को. तो SUC, अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन कंप्रेशन, SUC 630 मेगा पास्कल. लास्ट क्वेश्चन में शियर हो रहा था, ठीक है, इस क्वेश्चन में शियर नहीं हो रहा है, नॉर्मल कंप्रेशन हो रहा है बॉडी में, फाइन. ओके, फाइंड आउट द आउटर डायमीटर ऑफ द पिलर. You have, that means it is a hollow pillar. Hollow, that means say inner diameter is small d, outer diameter is capital D. You need to find out outer diameter, that is capital D of the pillar. Factor of safety is given to you, that is 6. If the diameter ratio is 0.5, what is this value? Isse kya samajh mein aa raha hai? What is this 0.5? Kya hai 0.5? So change in diameter by original diameter, sir. Diameter ratio, that means small d divided by capital D. This is given to you. Small d divided by capital D is given to you, that is 0.5. You need to find out the value of capital D. Four options are given: 118 millimeter, 116 millimeter, 112 millimeter, 114 millimeter. Fine. अब आप मेरे को बताओ, क्वेश्चन देख के मैंने तो क्वेश्चन पूरा समझा दिया आपको कि क्या मेरा प्रोसेस होगा सॉल्व करने का. क्या इक्वेशन यूज करूंगा डाया निकालने के लिए, बोलो. बोलो बोलो क्वेश्चन से क्या समझ में आ रहा है, हो क्या रहा है क्वेश्चन में? कंप्रेशन हो रहा है यहाँ पे, क्वेश्चन में ओनली कंप्रेशन हो रहा है. अगर आप देखो क्वेश्चन में ओनली कंप्रेशन हो रहा है, फाइन. तो मैं कौन सा फॉर्मूला यूज करूंगा? सिग्मा सी, दैट इज कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इज इक्वल टू कंप्रेसिव लोड डिवाइडेड बाय सेक्शनल एरिया, फाइन. तो एरिया क्या है? Area is here, since the cross section is hollow, so I will take the hollow cross sectional area, that is pi by 4 into capital D square minus small d square. Capital D is the outer diameter of the pillar, small d is the inner diameter of the pillar, fine. Now small d bhi pata nahi hai question mein, capital D bhi pata nahi hai, to ab to main phas gaya, ab to main solve nahi kar paunga is question ko. To solve kaise karunga? मैं तो एरिया निकाल ही नहीं, एरिया, चलो एरिया में एटलीस्ट मेरे पास एक अननोन होता समझ में आता, यहाँ पे दो अननोन आ गया, कैपिटल डी भी अननोन है, स्मॉल डी भी अननोन है, मैं तो आगे नहीं बढ़ पाऊंगा, अब क्या करूंगा? अब मैं क्या करूंगा? आई हैव दिस डायमीटर रेशियो, दैट इज स्मॉल डी बाय कैपिटल डी इज 0.5. लेट अस अज्यूम दैट स्मॉल डी बाय कैपिटल डी इज के, एक फैक्टर के है, फाइन. नाउ If I take capital D square common from this expression, क्या होगा? A is equal to pi by 4 D square 1 minus small d square by capital D square हुआ. Now I know that small d by capital D is 0.5. That means this will be your K square. So your equation becomes A is equal to pi by 4 D square 1 minus K square. Now this K is given to you.
that is 0.5. So A is pi by 4 d square, 1 minus 0.5 का स्क्वायर, ठीक है? तो आपका एरिया कैपिटल डी के टर्म में कुछ आया, दैट इज 0.1875 पाई डी स्क्वायर, ठीक? अब क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन में दिया हुआ है यील्ड स्ट्रेंथ इन अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन कंप्रेशन और फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया हुआ है. देन अगेन आई विल यूज दैट फॉर्मूला. व्हिच फॉर्मूला? फैक्टर ऑफ सेफ्टी फॉर्मूला. दैट इज फैक्टर ऑफ सेफ्टी इज इक्वल टू मैक्सिमम स्ट्रेंथ डिवाइडेड बाई अलाउेबल स्ट्रेंथ. इन दिस केस योर ऑब्जेक्ट इज ब्रिटल इन नेचर, सो मैक्सिमम स्ट्रेंथ विल बी योर अल्टीमेट स्ट्रेंथ गिवन इन द प्रॉब्लम, दैट इज SUC डिवाइडेड बाई अलाउेबल स्ट्रेंथ. अलाउेबल स्ट्रेंथ इज नथिंग बट सिग्मा सी. सो सिग्मा सी इज इक्वल टू SUC बाई फैक्टर ऑफ सेफ्टी. SUC इज 630 divided by factor of safety is 6. And also I know that in this problem, compressive load is acting. If the compressive load is acting, this sigma C will be equal to compressive load divided by cross-sectional area A, that is P by A. P is given to me in the problem, P divided by A. Already I have calculated, that is 0.1875 pi D square. I will solve this expression and I will get the value of D, which is coming out to be 113.72 mm, and the nearest option is your 114 mm. So this is option D is my answer. Koi doubt kisi ko? Nahi sir, samajh mein aaya. Ji question hai, theek hai. Ab ek aakhri question karenge, wo thoda sa tough hoga aaj ke liye, matlab aaj jo jo humne padha hai usse related thoda sa tough hoga, theek hai? Us question mein chalte hain, aaj ke liye last question, theek. और शाम को 6 बजे, ठीक है, एक मैं गूगल फॉर्म का लिंक दूंगा आपके ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है? तो आज हमने जितना पढ़ा है इससे रिलेटेड मैंने एक क्विज रेडी किया है. 4 questions है, 5 marks का है, टोटल 20 marks का है, ठीक है? वो सभी questions गेट में आ चुके हैं, ठीक है? तो मैंने क्या किया है, मैंने वैल्यू चेंज कर दिया है, क्योंकि आप फिर वहां से उठाओगे, नेट में जाओगे, सर्च करोगे, आपको आंसर मिल जाएगा तुरंत, फिर आप मार्क कर दोगे. मैंने वैल्यू चेंज कर दिया है पूरा, ठीक है? तो आपको सॉल्व करके देखना पड़ेगा, ठीक है? तो एंड दैट टाइम ड्यूरेशन ऑफ दैट एग्जाम विल बी 15 मिनट्स. आई विल गिव द लिंक ऑफ दैट गूगल फॉर्म एट 6 PM एंड दैट फॉर्म विल एक्सेप्ट रेस्पॉन्स टिल 6:15 PM. मैंने जानबूझ के टाइम कम रखा है, चारों न्यूमेरिकल दिया, क्योंकि गेट में आपको पास टाइम रहेगा, 3 घंटे में ही आपको सब सॉल्व करना है, मैक्सिमम न्यूमेरिकल रहेगा, ठीक है? तो उसी 15 मिनट्स के अंदर आप सॉल्व करना, ठीक है? फिर मैं आपको तुरंत मार्क्स भी मिल जाएगा कि आउट ऑफ 20 कितना आपको मिला है, ठीक है? इस टाइम मैं नेगेटिव मार्क नहीं रख रहा हूँ, नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स मैं नेगेटिव मार्क भी रखूंगा, ठीक है? ठीक है, कोई डाउट है किसी को? लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे, ये आप सॉल्व करोगे, ठीक है? मैं ये आपको दिखाऊंगा भी नहीं इसका सॉल्यूशन, मैं लास्ट में दिखाऊंगा जाके. आप पहले सोचो, मुझे बताओ कैसे करोगे, फिर मैं बताऊंगा. लेट अस रीड द प्रॉब्लम. मशीन एलिमेंट ऑफ लेंथ 360 mm एंड क्रॉस सेक्शन इज शोन इन द फिगर, ठीक है? दिस इज भी कौन है यार ज्वाइन कर रहा है? ओके, ठीक है जी सर, ओके फाइन. So length of the machine element is 360 mm given to you, and cross section is what? Cross section is I section. Cross section is I section. It is also given to you in the problem. It is fixed at one end and the other end is subjected to a load of 6 kN. That means that machine element is nothing but a cantilever beam. From this line, I came to know that my machine element is nothing but a cantilever beam, and cross section of the beam is what? Cross section of the beam is I section. Is the question clear so far? Hello? Yes, sir. Is the question clear? Okay. The other end has a load of 6 kN. This is that 6 kN load. If the yield strength in tension for the material is 360 MPa, that means which value is given to me? Yield strength in tension. Which value is given to me? S. Which value? S. S what?
YC or YT? SYC or YT is given to me. Hello? SYC or YT is given to me in the problem. YT, sir. Okay, YT. Okay, you do one thing. I think DKD sir has given one form, Google form. Please fill this form, this attendance sheet form. DKD sir has given this form, Google form. Please fill this attendance sheet form. It is mandatory. Please fill it. Fine. Okay. SYT is given to you. SYT is how much? SYT is 360 megapascal. What you need to do? You need to find the dimensions for the beam. That means this T. This T you want to find out. Factor of safety is given to you. 3. You are having 4 options. First option is 8.54 mm. Second option 7.54 mm. Third option is 9.54 mm. And the fourth option is 6.54 mm. Now tell me how you will proceed for this question. This question has came in the year 2014, I guess. 2014 or 13. I'm not sure, either in 2013 or in 14 this question has came. Now tell me how you will proceed. Batao, kaise karoge? बोलो थोड़ा सा टिपिकल कर दिया मैंने प्रॉब्लम को बोलो कैसे करोगे सर यहाँ पे क्वेश्चन में तो टेंशन मेंशन किया है मतलब टेंशन हो रहा है यहाँ पे टेंशन नहीं हो रहा है ठीक से पढ़ो क्वेश्चन को क्वेश्चन में टेंशन ओके नहीं सर ओके सर क्वेश्चन में जो मशीन एलिमेंट है दैट इज योर बीम बीम पे आप एक लोड अप्लाई कर रहे हो 6 किलो न्यूटन का उस लोड के वजह से क्या हो रहा है टेंशन हो रहा है वो तो फिर से बेंडिंग बेंडिंग हो रहा है तो आप कौन सा इक्वेशन यूज करोगे बेंडिंग इक्वेशन यूज करोगे बेंडिंग आई वाला m / y i = m / i = सिग्मा / y = e / r फाइन नाउ अब सबसे पहले तो मुझे बेंडिंग मोमेंट निकालना पड़ेगा ठीक है इस प्रॉब्लम में मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना होगा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट विल बी लोड इनटू दिस लेंथ दिस विल बी द मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट दैट इज 360 इनटू 6 किलो न्यूटन दैट इज 6000 न्यूटन सो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट इज 216 इनटू 10 टू द पावर 4 न्यूटन मिलीमीटर एम आपको मिल गया फाइन अब आप मेरे को बोलो कौन सा कॉम्बिनेशन लोगे फर्स्ट सेकंड लोगे सेकंड थर्ड लोगे या फर्स्ट थर्ड लोगे विच कॉम्बिनेशन यू विल टेक टू सॉल्व द प्रॉब्लम देखो क्या डेटा दिया हुआ है उससे डिसाइड करो विच कॉम्बिनेशन यू विल टेक टू सॉल्व द प्रॉब्लम सर आई थिंक m / i इज इक्वल टू सिग्मा / y Yes, m / i equal to sigma / y. Why? Because in the question, I don't know e, I don't know r. That value is not given to me. So I will take first and the second one. M / i equal to sigma / y. That is and again in the question, s y t is given to me. Directly sigma is not given to me, and factor of safety is given to me. That means. Factor of safety is what? Factor of safety is equal to maximum strength divided by allowable strength. Yahan pe maximum strength question mein diya hua hai already. That is sigma yt or syt. And allowable strength is this sigma. Allowable strength is this sigma. Fine. So I can calculate the value of sigma. Sigma equal to syt by factor of safety. Sigma is 120 newton per mm square. Now, सिग्मा इज इक्वल टू एम इंटू वाई बाई आई एम मेरे पास दिया मैं निकाल चुका हूं सिग्मा मैं निकाल चुका हूं अब मुझे निकालना पड़ेगा वाई एंड आई अब आप बोलो आई क्या लोगे इस क्रॉस सेक्शन में यहाँ पे ही गलती होगा जो भी गलती करेगा इस प्रॉब्लम में यहाँ पे बंदा आदमी बंदा गलती कर देगा सर आई तो कैलकुलेट करना पड़ेगा
अभी तक मैंने जो बोला सिग्मा इक्वल टू एम बाई वाई, एम मैंने निकाला, सिग्मा मैंने निकाला, यहाँ तक हर कोई करेगा, सबको पता है। इसके बाद जब मैं आई निकालूंगा, वाई भी हर कोई निकाल लेगा। अब जब मैं आई निकालूंगा, यहाँ पे आदमी गलती करेगा, तो क्या गलती करोगे आप मेरे को पहले वो बताओ, यहाँ पे क्या गलती होगा मेरे से वो बताओ। बताओ अब आई क्रॉस सेक्शन है, यहाँ पे एक आई सिमेट्रिकल है, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी विल लाई एग्जैक्टली एट द सेंटर। अब यहाँ पे यू विल गेट वन आई एक्स एक्स ऑल्सो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया अलोंग एक्स एक्सिस, एंड यू विल गेट वन आई वाई वाई ऑल्सो। कौन सा मोमेंट ऑफ इनर्शिया लोगे, के दोनों लोगे या खाली आई वाई वाई लोगे या खाली आई एक्स एक्स लोगे, अब बताओ कौन सा लोगे। यही इस क्वेश्चन में बस यही समझ, अगर ये आ गया समझ में, ये क्वेश्चन में कुछ नहीं रखा है, एकदम इजी है, बस यहाँ पे आके फंसोगे आप। कौन सा आई लोगे, एक्स एक्स लोगे, वाई वाई लोगे या दोनों का कॉम्बिनेशन लोगे, बताओ बताओ, सोचो। कोई आइडिया सर? एक्स एक्स लोगे सर, एक्स एक्स, एक्स एक्स क्यू, मेरे को इसका आंसर चाहिए। एक्स एक्स क्यू, एक्स एक्स करेक्ट, एक्स एक्स ही लूंगा, वाई वाई नहीं लूंगा, क्यू, एक्स एक्स क्यू सर, क्योंकि एक्स एक्स पे ही तो वो टेंशन हो रहा है ना, मतलब वो लोड जो लग रहा है इसमें आप लोगे। एवरी टाइम ध्यान रखो, ऑलवेज यू विल टेक लीस्ट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, least moment of inertia, sigma is equal to, ये formula देखो, sigma is equal to m into y by i, i अगर ज़्यादा होगा तो sigma क्या होगा, कम हो जाएगा, कम हो जाएगा, i अगर कम होगा तो sigma increase करेगा, ज़्यादा होगा। तो आप क्या चाहते हो, जब आप design करोगे इस beam को, आपका sigma ज़्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए? ज़्यादा, ज़्यादा मैंने तो दोनों निकाला नहीं है, सो नॉर्मली इन दिस क्वेश्चन आई एक्स एक्स इज कमिंग आउट टू बी स्मॉलर। अब आई एक्स एक्स निकालने का दो तरीका है, एक है शॉर्टकट मेथड और एक होता है लॉन्ग कट मेथड। अब आपको क्या पता है दोनों मेथड, गेट में टाइम नहीं मिलेगा, गेट में आपको हर एक क्वेश्चन के लिए डेढ़ मिनट है मैक्सिमम, आप 65 क्वेश्चंस है तो 65 डिवाइडेड बाय 90 मिनट्स, उतना टाइम मिलेगा आपको हर एक क्वेश्चन के लिए। तो आप क्या पहले ये करोगे कि पहले इस रेक्टेंगल का निकालोगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, फिर इस वर्टिकल रेक्टेंगल का निकालोगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, फिर इसका निकालोगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, फिर तीनों को ऐड करोगे, ऐसे में तो हो गया फिर 10 मिनट लग जाएगा सॉल्व करने में। कैसे करोगे अगर शॉर्टकट ट्रिक अप्लाई करना है तो? ट्रिक क्या है, आप लोगों ने किया है मैकेनिक्स में ये ट्रिक, बोलो व्हाट इज दैट ट्रिक? सर अभी याद नहीं है। दैट ट्रिक इज, देखो इफ आई वांट टू गेट एम आई ऑफ दिस आई सेक्शन अबाउट एक्स एक्सिस, मैं क्या करूंगा पूरे रेक्टेंगल में से इतना रेक्टेंगल माइनस इतना रेक्टेंगल कर दूंगा तो मेरे को मिल जाएगा अबाउट एक्स एक्सिस आई एक्स एक्स, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? पूरा रेक्टेंगल का एम आई अबाउट एक्स एक्सिस माइनस इस रेक्टेंगल का एम आई माइनस इस रेक्टेंगल का एम आई अलोंग एक्स एक्स एक्सिस, तो मेरे को इस आई सेक्शन का एम आई मिल जाएगा। सबसे शॉर्टकट ट्रिक है, कैसे होगा, इस पूरे रेक्टेंगल का एम आई मतलब बी इंटू डी क्यूब बाई 12, दैट मींस बी इज योर 5t इंटू डी क्यूब इज 7t का होल क्यूब बाई 12, देखो 5t इंटू 7t का होल क्यूब बाई 12 माइनस, मैंने यहाँ पे डायरेक्टली सॉल्व किया है, मैं आपको बता दो कैसे हुआ है, माइनस this rectangle मतलब this is B, this is D, B कितना है, B है मेरा 5
माइनस वन दैट इज फोर माइनस टू पॉइंट माइनस टू पॉइंट फाइव यहां से लेके यहां तक इज 2.5 होगा कि नहीं होगा कि नहीं इसका आधा सो दिस विल बी योर दैट एंड दिस डी ये डी कितना होगा डी विल बी योर सेवन माइनस सेवेंटी माइनस टी माइनस टी सेवेंटी माइनस टी सिक्सटी माइनस टी इज फाइव टी सो दिस विल बी फाइव विल बी फाइव टी इंटू टू कर दो आप यहाँ पे सिमेट्री है इंटू टू कर दो टू टू जो फोर हो गया तो 40 इंटू 50 का क्यूब बाय 12 यू विल गेट द वैल्यू ऑफ आई एक्सएस एज 101.25 टू द पावर 4 देन यू सब्स्टिट्यूट एम व्हाट यू हैव कैलकुलेटेड आई दैट यू हैव कैलकुलेटेड एंड व्हाट विल बी वाई y is the distance from the neutral axis ab ye hai mera neutral axis fine yahan pe tension ka baat ho raha hai to main upar wala distance lunga agar yahan pe compression ka baat hota to main niche wala distance leta from the neutral axis and this distance is how much this distance is if entire is 7 7 divided by 2 that is this distance is 3.5 t so that will be the value of y 3.5 t Calculate, substitute each and everything. You will get the value of T as 8.54 mm, and which is nothing but option A is the correct answer. आया समझ में? अच्छा question है ये. Yes sir, yes sir. Fine. तो sir ये moment of inertia को निकालने के लिए ये BD cube by 12 ये formula apply करना पड़ेगा यहाँ पे. हाँ BD cube by 12 होता है. Along x axis it is B into. हाँ और एक rectangle दिया हुआ है तो. हाँ. Y axis be d d means this d into b cube by 12 simple aur yaar maine yahan pe maine aa dekho maine yahan pe directly kiya hai aap rough mein nikal lena ho sakta hai iyy aapko minimum mil jaye maine to yahan pe directly karke yahan pe likha hai ki ixx minimum hai aapko karke dekhna padega ki kaun sa minimum hai ixx minimum aa raha hai ki iyy minimum minimum then you have to see theek hai koi doubt hai yahan tak nahi sir No, sir. तो इसी से रिलेटेड वो एग्जाम रहेगा फ्रॉम 6 पीएम ऑनवर्ड्स 6 पीएम टू 6:15 पीएम मैं लिंक डाल दूंगा आपका आपके व्हाट्सएप ग्रुप में ठीक है आप लोग उसको सॉल्व करना ठीक ओके थैंक यू बट बिफोर लीव सर मेक श्योर दैट यू आर इन अटेंडेंस सर सर आप मोटरसाइकिल कवर करेंगे ना मोर सर्कल स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में है ना ये शायद एसडीबी सर करेंगे कवर मतलब उनको मिला है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का पार्ट मुझे फिलहाल मिला हुआ मिला है एंटायर डिजाइन एंड थ्योरी ऑफ मशीन ओनली वाइब्रेशन पार्ट ओके सर ओके सर तुम ठीक है तुम बाद में मेरे से पूछ सकते हो कोई दिक्कत हो रहा है तो बाद में मेरे से पूछ लेना अलग से पूछ लेना कोई दिक्कत नहीं ठीक है ठीक है सर एक क्वेश्चन था मेरा हाँ ठीक है बाकी लोग जा सकते हो अभी शायद इंटरव्यू है इंटरव्यू स्लॉट है आप लोग जा सकते हो बाकी लोग अगर आप लोगों ने यहाँ पे अटेंडेंस दे दिया है तो आप लोग नहीं जा सकते हो सर इंटरव्यू हो चुका है अच्छा आज किसका ग्रुप है आज कौन से रोल नंबर तक है देखो लोग अगर तुम लोग नहीं, नहीं, नहीं है मतलब हो चुका है तीन मतलब तीन डेट में तो इंटरव्यू था तो हो गया ठीक है जिसका है वो जाएगा जिसका नहीं है किसी को डाउट है तो वो पूछ सकता है क्वेश्चन पूछो सर एक क्वेश्चन था मेरा हाँ बोलो सर सेंट्रीफ्यूगल टेंशन जो होता है बेल्ट में वो हाँ। क्या सर पावर इंक्रीज करता है या डिक्रीज करता है मतलब ये एक ऑप्शन में दिया था समझ में नहीं आ रहा था हाँ बोलो बोलो सोचो बोलो और कोई बोलना चाहेगा इसका आंसर आप लोगों ने पढ़ा है आप लोग भी दिमाग लगाओ दिमाग नहीं लगाओगे तो गेट निकालना है मुश्किल है दिमाग लगाना पड़ेगा इसका आंसर अचिन तो दे पाएगा आई गेस अचिन तो इसका आंसर दो थोड़ा उद्देश ने जो क्वेश्चन पूछा है अचिन तो चला गया अभिषेक आंसर अभिषेक हेलो अभिषेक प्रद्युत क्या और होना चाहिए इसका आंसर उधर से एक बार क्वेश्चन टा बोल मैं बोल चिल्लम सेंट्रीफ्यूगल टेंशन जेटा बेल्टे होय तो সেটা কি মানে পাওয়ার ইনক্রিজ করে না ডিক্রিজ করে না কোনো এফেক্ট করে না তিনটা অপশন আছে সেন্ট্রিফুগাল টেনশন ইন
डिफिकल्ट टेंशन बेल्ट फॉर्मूलाटा মানে তো সিম্পল পাওয়ার ইকুয়াল টু T1 মাইনাস T2 ইনটু V হ্যাঁ সেটা আছে ওটা তো রিমেইন কোন এফেক্ট আই থিংক ইট উইল নট এফেক্ট আই এম নট শিওর বাট ডিক্রিজ হবা স্যার Decrease is the correct answer. क्यों होगा थोड़ा explain कर दे उद्देश्य को decrease ही होगा correct answer decrease है explain कर decrease होगा हाँ क्योंकि centrifugal force तो मतलब वो belt और rim का जो pressure है centrifugal force का काम क्या है centrifugal force का काम है वो body को center से खींचता है बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का काम है किसी भी बॉडी को जो सर्कुलर बॉडी है सर्कुलर मोशन कर रहा है उसको उसके सेंटर से बाहर की तरफ खींचेगा अब आप सोचो क्या होगा आंसर हाँ आप लोग बोल रहे थे बोलो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो मतलब प्रेशर रिड्यूस करता है बेल्ट और रिम रिम के मतलब पुली का रिम और बेल्ट का जो प्रेशर है वो तो रिड्यूस करता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो देयरफॉर पावर ट्रांसमिशन वो भी रिड्यूस होगा सेंट्रीफ्यूगल आप देखोगे वो डेरिवेशन आपने शायद किया होगा जब आपको शुद्धांत सर पढ़ा रहे होंगे बेल्ट राइट उससे वेलोसिटी जब सेंट्रीफ्यूगल टेंशन लगता है ठीक है उसका एक वेलोसिटी का प्रूफ होगा वहां पे प्रूफ कराया होगा सर ने v इक्वल टू अंडर रूट t अपॉन 3 cm ऐसा कुछ फार्मूला होगा t डिवाइडेड बाय समथिंग कुछ फार्मूला होगा उससे वेलोसिटी रिड्यूस होता है अगर वेलोसिटी रिड्यूस होता है योर फार्मूला इज p इज इक्वल टू t1 माइनस t2 इनटू v वेलोसिटी इज रिड्यूसिंग पावर विल आल्सो गेट रिड्यूस सर हां वहां पे आप देखो फॉर्मूला होता है v इज इक्वल टू अंडर रूट t डिवाइडेड बाय 3 सम एक फार्मूला है मुझे ये फार्मूला भी याद नहीं आ रहा है उस फार्मूले में वेलोसिटी रिड्यूस होता है ड्यू टू सेंट्रीफ्यूगल टेंशन एंड सिंस द वेलोसिटी इज रिड्यूस्ड यू आर हैविंग द इक्वेशन 3 इज इक्वल टू t1 माइनस t2 इनटू वेलोसिटी योर एंटायर पावर विल गेट रिड्यूस चलो फिर Okay, sir. Thank you. Fine. Again, we will meet you. I'll meet you next Thursday. अगर आपको लेक्चर देखना है काली तो क्लास है सर हां काली तो क्लास है एफएम का कल एफएम का क्लास है और गेट का क्लास नेक्स्ट थर्सडे होगा और लेक्चर अगर इफ यू वांट टू सी यू गो टू द माय दैट YouTube चैनल उसमें मेरा रिकॉर्डेड रहता है मैं मतलब और आधे घंटे 1 घंटे के बाद उसमें आ जाएगा चैनल पे ठीक है और ये गवर्नमेंट एग्जाम में आया था इसलिए आपको पूछा था मतलब डाउट क्लियर करने के लिए कौन सा आंसर हो सकता है वहां पे आपको ये लेक्चर मिल जाएगा रिकॉर्डेड लेक्चर आप 1 घंटे के बाद देखना वहां पे जाके आप देख सकते हो मैं जानबूझ के मैं व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं डाल रहा हूँ उसमें क्या होगा कि बहुत लोग मैसेज डालते हैं और फिर वो लेक्चर पता नहीं कब कहाँ चला जाएगा फिर जब काम का टाइम आएगा आपको मिलेगा नहीं वो लेक्चर उससे अच्छा कि यूट्यूब में आप चले जाओ वहां जाके आप देख लो ठीक है वहां से आप सेव कर लो आपको अगर सेव करना है तो वीडियो लेक्चर ठीक है ओके थैंक यू सर थैंक यू सर थैंक यू सर ओके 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 बाय